आज गया था जंगल में, वहाँ पे मुझे मिली ये एक लाइट, और यही नहीं यहाँ पे तो एक और पड़ी थी। ऐसे करते करते मुझे इतनी सारी लाइट मिल गई। इसे लेके मैं फटाफट अपने स्टूडियो पहुँच गया। और गाइस ये तो एक कंसेंट लाइट है, इसे मैं जला के देखता हूँ। ये तो गाइस जल ही नहीं रही। इसे मैं खोल लेता हूँ और खोलने के बाद मुझे पता चला यहाँ पे तो इसकी एक एलईडी ही टूटी है। तो इसे मैं सोल्डिंग आयरन से सोल्ड कर लेता हूँ और वैसे ही बंद कर देता हूँ। ये देखिए गाइस ये जलने लगी। तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।